الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق ومسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين صدق الله العظيم. मेरे मोहतरम भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, जैसा कि आप सभी हजरात को मालूम है कि मैंने सहारनपुर से यह ऐलान किया था कि 1 फरवरी 2021 से मैं हिदाया पढ़ाऊंगा, और जैसा कि मैंने हस्ब मामूल और हस्ब वादा पढ़ाना शुरू किया और मैं पढ़ाता रहा, तकरीबन मैंने मुकदमात पूरे पढ़ाए और उसके आगे सबक भी हुआ, फर्ज़ तहारत हो गया था, सुनन तहारत चालू था, मगर अल्लाह तबारक व तआला को कुछ और ही मंजूर था। अल्लाह तबारक व तआला कभी भी अपने पसंदीदा बंदे के कौल को मुस्तरद नहीं करते, अगर वो खिलाफ शरीयत ना हो तो। कुछ ऐसा ही हुआ। अजीजम भाई फारूक साहब की राय ये थी कि मैं बुध के दिन से चालू करता, तो मैंने सोचा था कि मैं पिछले बुध के दिन से चालू करूंगा ताकि भाई फारूक की बात भी रह जाए, और यही तरीका बड़ों का भी है। ये कोई उनकी अपनी राय नहीं थी, वो बहुत इल्म फाम रखते हैं, इसलिए उन्होंने भी यही सोचकर कहा था, क्योंकि इमाम आजम के बारे में भी मनकूल है, इमाम बुरहानुद्दीन मुरगनानी के बारे में मनकूल है कि बुध के दिन ही सबक शुरू किया करते थे। मैंने भी सोचा था कि मैं भी बुध के दिन से करूंगा, मगर पड़ोस में एक हादसा पेश आया, यूं मैं जुमेरात के दिन किताब चालू कर सका। मगर अजीब बात है कि अल्लाह को मंजूर नहीं था, इसी वजह से कल मेरे पास दो तीन आदमी आए और उनके उन्होंने अपने अपने बच्चों के बारे में बताया कि उनके बच्चे हिदाया पढ़ने का है, हिदाया पढ़नी है उनके बच्चों को, क्योंकि उन्होंने पढ़ी है मगर उनके याददाश्त से बिल्कुल ही उतर गई है, अब उनको शौक हुआ है। और वो कोई अरबी पंडित में है, कोई शशुम में है, कोई हफ्तुम में है, इस तरीके से इसमें एक ही या दो ही बच्चे हफ्तुम में है, वो भी हमें जूम ऐप के जरिए से सुन रहे हैं और हमें देख रहे हैं। सबसे पहले तो इस दर्द का मकसद जो है वो अर्ज करना है। इस दर्द का मकसद यही है कि रज़ाए इलाही, कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जो अपना कामिल व अकमल दीन दिया है उस पर किस तरीके से हमें चलना है, इसके लिए उलमाए इकराम के बड़ी कुतुब मौजूद है, उलमाए इकराम उससे इस्तेफादा भी करते हैं, मगर अवामुन्नास का क्या है, अवामुन्नास किससे इस्तेफादा करे, किससे सीखे। इसीलिए हमने
امام برہان الدین مرغنانی رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہدایہ جو فقہ حنفی کی اصل الاصل ہے, جو فقہ حنفی کی معتبرات میں سے ہے. ہم نے سوچا کہ ہم اس سے آسان و سہل فہم بڑے انداز میں جواب دیں گے اور لوگوں کو اسی سے ہم آسان فہم مسائل سمجھا دیں گے. تو تمہید کو مختصر کرتے ہوئے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو میں کتاب پڑھانا جا رہا ہوں اس میں میری رضا کچھ نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ یہ میں اپنے طرف سے کر رہا ہوں, یہ تو بس کچھ لوگوں کی محنت ہے, اس کا یہ نتیجہ ہے کہ جو کچھ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں. اس میں تو مقصد بس یہی ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے اوپر بھونکنے والوں کا منہ بند کیا جائے, امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی مسلک کی بنیاد کیا ہے یہ بتایا جائے, امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے اوپر ہونے والے اعتراض کا مدلل و مفصل جواب دیا جائے. بس یہی ہمارا مقصد ہے. اور جو میں بتا چکا اب کتاب شروع کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ففرد الطہارتی, طہارتی یہاں آیا, جیسا کہ کتاب الطہارات اس باب کا نام ہے. طہارت کی جمع ہے طہارات یعنی پاکی, کتاب الطہارات پاکی کا بیان. اور یہاں ففرد الطہارتی وضو کے فرائض, یہاں طہارت سے مراد یہاں طہارت سے مراد وضو ہے, کیونکہ آیت میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے مقدم کیا ہے وضو کو غسل پر, کیونکہ غسل کی ضرورت حدث اکبر پہ آتی ہے اور حدث اکبر یا تو حدث اکبر تو کئی طریقے سے ہے, اگر آدمی ناپاک ہو تو ایک دفعہ نہا لے غسل کر لے ہو جائے گا. اور وضو کو مقدم کرنے کی دوسری وجہ یہ ہے کہ غسل تو صرف اگر صبح صادق کے وقت نہا لے کوئی شخص یا کبھی بھی نہا لے تو وہ پورے دن میں نماز پڑھ سکتا ہے مگر بغیر وضو کے نہیں پڑھ سکتا, اس لیے مقدم کیا گیا ہے. فرض طہارتی وضو کے فرائض, وضو کے فرائض کیا ہے؟ جس طریقے سے ہم نے وعدہ کیا ہے کہ ہم عام فہم انداز میں سمجھائیں گے, بات یہی ہے کہ وضو کے فرائض کیا ہے. تو جیسے بچوں کو جو سکھلایا جاتا ہے اسی طریقے سے ہم آسان فہم انداز میں آپ کو بتائیں گے. آگے فرماتے ہیں غسل الاعضاء الثلاثة ومسح الراس بهذه النفس. بهذه النفس سے کیا مراد ہے؟ بهذه النفس سے مراد ہے یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم الى المرافق ومسحوا برؤوسكم وأرجلكم الى الكعبين. سورة مائدة کی آیت نمبر 6. سورہ مائدہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی یہ ارشاد ہے کہ اے ایمان والو جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو یعنی نماز کا ارادہ کرو, تو نماز سے پہلے جب وضو کرنا ہے تو وضو کو مقدم کیا گیا ہے تمام عبادات پر, چاہے وہ حج ہو تلاوت قرآن ہو یا نماز ہو. بہرحال حتیٰ کی تسبیحات کا بھی جو مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ افضل بہتر یہ ہے کہ باوضو ہو کر دو جانوں قبلہ رخ ہو کر بیٹھا جائے. تو وضو کی مشروعیت تو ہر جگہ نظر آ رہی ہے تمام عبادات میں, لہذا اسی وجہ سے مقدم کیا گیا ہے وضو کو عبادات پر. ہاں یہ تو مسئلہ ہو گیا. آگے فرماتے ہیں یہ جو انہوں نے کہا
इन्होंने कहा कि गसलुल आजा इस सलासती व मसाहिदिर रासी व मसाहिर रासी बिहाजिन नस गसलुल आजा इस सलासती वजू क्या है तो वजू की तारीफ बता रहे हैं और वजू का मकसद और वजू का जो माना है वो बता रहे हैं कि तीन आजाओं का धोना मुकर्रर शुदा तीन आजा का धोना और एक सर का मसा करना मसाहिर रासी और सर का मसा करना फर्ज तहारत तहारत के फराइज वुजू के फर्ज क्या है तो फरमाते हैं गसलुल आजा इस सलासती व मसाहिर रासी बिहाजिन नस तीन आजा का धोना और सर का मसा करना वजू है और तीन आजा कौन कौन से हैं वो आगे बता रहे हैं जैसा कि आगे भी वहां सराहत है बिहाजिन नस जैसा कि इस आयत में जिक्र हुआ है आयत में क्या जिक्र हुआ है वो भी सुन लो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए ईमान वालों इज़ा कुंतुम इला सलाती जब खड़े हो जब कायम करो तुम नमाज फ़ग़सिलुवुजूहकुम धो दो अपने चेहरे को अय्युहकुम وَأَيْدِيكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ اور ہاتھوں کو دھولو کیونیوں سمیت وَمَسَعُ بِرُوسِكُمْ اور سر کا مسا کر لو وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ اور دھولو پاؤں کو تخنوں سمیت دونوں پاؤں کو تخنوں سمیت اس میں مسئلہ یہ پورا مسئلہ تشریح کا بیان ہوگا انشاءاللہ تعالی کہ پاؤں پر مسا کرنا ہے یا پاؤں کو دھونا ہے چلیں तो ये तो वो आजा है जिसको साहिब हिदायत ने मुख्तसर अंदाज में कहा कि गसलुल आजा फलासती व मसहुर रासी बिहाजिन नस इस आयत से साबित होने वाले तीन वो आजा जो धोए जाए और एक वो आजा जिसका मसा किया जाए यानी कि सर आगे फरमाते हैं वल गसलु हुवा रिसालतु व मसहु हुवा इफादतु यानी कह रहे गसल यानी गसल क्या है غسل یغسل دھونے کے معنی میں بہانے کے معنی غسل یغسل بہانے کے معنی میں آتا ہے پانی بہانے کو غسل کہتے ہیں اور پوچھنے کو مسا کہتے ہیں اصل میں یہاں یہ ہے کہ غلی غسل یا رسالت بہانے کا نام ہے پانی بہانے کا نام ہے غسل पानी बहाने का नाम है गसी ये इसलिए कह रहे हैं कि यहाँ मकसूद है कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के मजहब पर रद्द करना मकसूद है यहाँ इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक पानी बहाना काफी नहीं है बल्कि दलक यद मुकू बाबे नसरा से दलक यद मुकू नसरा यन शुरू से बाबे नसरा से आएगा दलक यद मुकू यानी पानी बहाने के साथ मलना भी शर्त है और खुद हमारी दलील क्या है कि पानी बहाने का शर्त नहीं है तो हमारी दलील तो सही बुखारी में मौजूद है बुखारी शरह नमुल बारी उठाओ इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया बाकायदगी से हाँ या अल्लाह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला हाँ मिल गई रिवायत यहाँ पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया बाबुल वुजू सलासन सलासन इससे पहले इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने तीन बाब और कायम किए हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस नकल की उस बाब के अंदर के अल्लाह के नबी ने वजू किया और आजा एक दफा धुले और फिर दूसरा बाब कायम करते हैं बाबुल वुजू मर्रतैन मर्रतैन कि वजू ये बाब है उस वुजू का जिसमें धोए जाए उसमें वो हदीस लाए हैं कि जिसमें अल्लाह के नबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो दो दफा अपने आजाओं को धुला है मगर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ये बाब कायम करते हैं बाबुल वुजू सलासन सलासन तीन तीन मर्तबा आजाओं के धोने के बारे में अब यहां से जो तीन तीन मर्तबा धोने की बात है यहां से एक बात का इजाला करता हुआ इंशाअल्लाह मैं चलूंगा आगे यहाँ पर रिवायत है कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला के गुलाम हुमरान बिन आबान
इसकी तफसील फतहुल मुल्हिम में शेखुल इस्लाम मुफ्ती शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी लिखी है कि हुमरान जो थे हुमरान बिन आदान नाम था उनका, जो हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के आजाद करदा गुलाम का नाम है। उन्होंने उनसे बर्तन में पानी मंगवाया ये दिखाने के लिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजू किस तरीके से करते थे। फिर उन्होंने तीन मरतबा अपने हाथ पर पानी डाला और फिर तीन मरतबा मुंह में तुल्ली की और फिर तीन मरतबा नाक में पानी डाला, फिर अपने चेहरे को धोया, फिर हाथों को केवड़ियों समेत धोया, फिर मसा किया और फिर अपने घुटनों अपने टखनों समेत पाओ को धोया। सही बुखारी में रिवायत मौजूद है, बाब कायम किया है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताबुल वुजू बाबुल वुजू सलासन सलासन, ये बाब है वजू में तीन मरतबा आजाद होने का। हाँ, यहाँ एक बात और थी कि ये तो हो गया कि ये बात यहाँ से साबित है कि धोना काफी है। आगे फरमा रहे हैं, अब यहीं पे एक चीज और मकसूद है कि आगे फरमाते हैं चेहरे की हद मुतय्यन करते हैं। कहते हैं हद्दुल वज़्ह मिन अल-किसास शअर इला असफल अज़्ज़कनी इला शहमत अल-उज़्नैन। चेहरे की हद, जो मैंने कहा ना कि हम बच्चों को जिस तरीके से समझाया जाता है हम उस तरीके से समझाएंगे, तो इसमें इमाम बुरहानुद्दीन मुर्गनानी यानी साहिब हिदाया ने जो तर्ज अपनाया है वो उसी तरीके से कि पेशानी के बालों से। अब चेहरे की हद याद हो गया, हद्दुल वज़्ह चेहरे की हद, मिन किसास शअर असफल ज़क़नी, मिन किसास शअर जहां से बाल उगना शुरू होते हैं पेशानी के ऊपर से, इला असफल ज़क़नी थोड़ी के नीचे तक, ये थोड़ी के नीचे तक तो ये उनके लिए है जिनकी दाढ़ियों के बाल कुदरती उगे नहीं होते हैं। छिले हुए का हुक्म, छिले हुए के लिए भी हुक्म यही है, मगर उस पर मजीद वईद है कि उसने छिलवाया क्यों, वो एक अलग मसला जो आगे आएगा इंशाअल्लाह ताला हम वहां समझाएंगे। मगर यहाँ यही है इला असफल ज़कनी थोड़ी के नीचे तक, और आगे कहते हैं वइला और शहमत अल उज़्नैन, एक कान की लय से दूसरे कान की लय तक, एक कान की लय से दूसरे कान की लय तक चौड़ाई चेहरे की चौड़ाई में बताया जा रहा है और लंबाई में पेशानी के बालों से टेढ़ी के नीचे तक बताया जा रहा है। इसकी दलील भी क्या है, इसकी दलील आती है वो बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। जहां तक की बात इसकी रही कि तूल अर्ज में क्या मसला है इसका, इसके लिए भी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बाब कायम किया है, बाबुल ग़स्ल वज़्हु बिल-यदैन, कि चेहरे के धोने का बयान और कहां से कहां तक धोया जाए। इसीलिए हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला की रिवायत लाए हैं, इस हदीस में है कि दोनों हाथों से चेहरे को धोया जाए, जिससे अंदाजा होता है कि ऊपर की पूरी जगह को धोया जाए। असल में वजह जिसे कहते हैं, जैसे हम अपने उर्दू जबान में कहते हैं कि भाई आप मुतवज्जह हो जाए, यानी पूरा का पूरा उसकी तरफ हो जाए, तो पूरा का पूरा हो जाना रूबरू होने के माना में है। तो रूबरू आदमी होता कैसे, जब पूरा चेहरा उसकी तरफ कर दे, तो चेहरा उसकी तरफ होता है तो ऊपर के बाल से लेकर थोड़ी के नीचे तक, एक कान किलो से दूसरे कान किलो तक उसका चेहरा उसको दिखता है, और क्या, एकदम आसान सा मसाइल है। आगे फरमाते हैं لأن المواجهة قطع بهذه الجملة وهو مشتق منه। हाँ, यही फरमा रहे हैं कि जो असल में जो वज है, जिसे अरबी जबान में चेहरा का, जिसे अरबी जो चेहरा है उसको अरबी जबान में वज कहा जाता है, वो वज निकला है मुआजहत से, जो रूबरू होने के माना में आता है। तो वज तो रूबरू होने के माना, तो रूबरू मुआजहत करना, रूबरू होना, तो रूबरू की मैंने तफसील बताई कि जब कोई आदमी किसी से रूबरू हो तो सामने में यही आता है कि उसके उसका चेहरा यहाँ तक आता है और दोनों गाल आते हैं। अगर सामने सामने हो तो दाएं बाएं की बात नहीं करता, क्योंकि दाएं बाएं का लकब यहाँ लकब है मुआजहत का, यानी रूबरू होने का।
आगे यहां पर एक मसला है और ये मुख्तलफी है मगर तकरीबन तकरीबन सबका कॉल यही है। हाँ, और यही हम ये बात भी बताएंगे कि आखिर ये सब चीजें लोगों ने क्यों निकाली है और इस पे किसका मफाद क्या है इस मसले में मैं बताता। आगे इबारत है वल मिर्फकानी वल काबानी यदखुलानी फिल गसली इंदना खिलाफन लिजुफर इंदना खिलाफन लिजुफर, इसका क्या माना है? पहले तो अरबी, जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि वल मिर्फकानी यानी दोनों दोनों के उनिया, वल काबानी दोनों के दोनों टखने, यदखुलानी दाखिल है, फिल गसली बोने में, इंदना हमारे नजदीक, खिलाफन ली जुफर खिलाफ इसके इमाम जुफर का कॉल मौजूद है। ली जुफर ली अर्तजार है मगर ली जुफर कहा जाता है। ली जुफर रा मंसूब हो गया, रा मंसूब होने की वजह यह है कि ये जो इसमें है ये गैर मुंसरिफ है और गैर मुंसरिफ हमेशा मंसूब हालत में ही देखा गया है। तकरीबन अक्सर यही होता है कि जो हर्फ गैर मुंसरिफ है उससे पहले अगर हर्फ जर भी आ जाए तो गैर मुंसरिफ मंसूब ही रहता है। और क्या है कि वल मिर्फकानी वल काबानी इंदना, वल मिर्फकानी वल काबानी वल खुलानी फिल गसली इंदना खिलाफन लिजुफर, कि इमाम जुफर, ये असल में इमाम जुफर रहमतुल्लाह अलैह है कौन, पहले ये समझो। इमाम जुफर रहमतुल्लाह अलैह का मकाम इमाम मोहम्मद के बाद है। इमाम आदम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्दों में इमाम जुफर का मकाम इमाम मोहम्मद बिन हसन अश्शाबानी रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ के बाद है। अच्छा, एक बात है कि इमाम काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी और उनके सवाने पर एक बहुत बेहतरीन किताब है जिसका नाम है हुस्नु तकाजी फी सीरत इमाम अबू यूसुफ अल काजी। और पहले वो अलग अलग छपती थी, दो किताबें थी, अब दोनों को एक ही जगह छाप दिया गया। दूसरी किताब इमाम मोहम्मद बिन हसन अश्शाबानी की सवाने हयात मुख्तसर जिंदगी के अहवाल उसमें मौजूद है। उस किताब का नाम है बुलूगुल ईमानी फी सीरत इमाम मोहम्मद बिन हसन अश्शाबानी। अल्लाह अल्लाह, ये दोनों किताब बिलाद अरब के अनवर शाह शेख जाहिदुल कौसरी रहमतुल्लाह अलैह की है। और शेख जाहिदुल कौसरी रहमतुल्लाह अलैह बिलाद अरब के अनवर शाह थे। असानीद अस्मा और रिजाल में उनका अपना एक मकाम है, वो बहुत बड़े आलिम है। और शेख जाहिदुल कौसरी रहमतुल्लाह अलैह इतने बड़े आलिम है कि रूहुल मानी में जहां रूहुल मानी के अंदर अल्लामा महमूद आलूसी रहमतुल्लाह अलैह साहिब रूहुल मानी ने हजरत खजर की हयात को तरजीह दी है वहां हाशिया लगाते हुए लिखते हैं वलकद गलत आलूसी वबनु युसर्रिफु फी तफसीरिही, कि बेशक यहाँ मुफस्सिर आलूसी से तफसीर करने में गलती हो गई। उनके लड़के का नाम था, उनके लड़के का नाम उन्होंने इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के इश्क में नौमान रखा तो उनका नाम है नौमान आलूसी। तो कहते हैं युसर्रिफु फी तफसीरिही, वो तफसीर में तसर्रुफ करते थे। बारा तो ये बात निकली कि मैंने आज तक जुफर इब्न हुजैर रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी पर मुकम्मल कोई किताब मुस्तकिल देखी नहीं। हाँ, तो बात ये चल रही थी वल मिर्फकानी वल काबानी फिर वल मिर्फकानी वल काबानी यदखुलानी फिल गसली इंदना हमारे नजदीक ये है कि दोनों के उनिया दोनों टखने धोने में शामिल है। इंदना हमारे नजदीक खिलाफन लिजुफर खिलाफ इसके इमाम जुफर का कॉल मौजूद है। इमाम जुफर कहते हैं वह हुआ या कुल या हुआ। अच्छा, इंदना से क्या मुराद है? इंदना से मुराद अइम्मा सलासा है
और ये जब इंदना बोला जाए और सामने खुद कोई हनफी फकीर हो तो वहां मुराद अइम्मा सलासा होते हैं और उस अइम्मा सलासा से मुराद इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इमाम और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मोहम्मद बिन हसन रहमतुल्लाह अलैह अइम्मा सलासा से मुराद इमाम अबू हनीफा इमाम काजी अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद होते हैं अगर सामने खुद कोई हनफी फकीर हो तो जिसके अलग दलील हो अगर इंदना के बाद खिलाफन लिशाफी आ जाए तो यहाँ इंदना से मुराद जमहूर अहनाफ होता है अच्छा यहाँ फरमाते हैं वहुआ वकील वहुआ और वो कहते हैं और वो कहते हैं से मुराद है इमाम जुफर इमाम जुफर कहते हैं इन्नल गायतु इन्नल गायतु लतदखुलु तातल मुगैया कल्लैलु फिबाबिस सौमी इमाम हुसैन रहमतुल्लाह अलैह के बारे में मशहूर है कि अकियतु हाजिल उम्मा ये उस उम्मत के सबसे बड़े कयास है तो ये कयास से मसला बता रहे हैं और कयास से मसला कैसे बताते हैं कहते हैं कि जिस तरीके से रोजे के बाब में यानी रमजान का रोजा हो जाए चाहे कोई रोजा हो उसके बाब में ये साबित कहीं नहीं है कि रात को भी रोजा रखा जाए क्योंकि कुरान में है सुम्मा अतीमु सियामा इलल लैल तो ये इला से जो मुराद ला रहे हैं ये कहते हैं कि गाया मुगिया में दाखिल नहीं होता इसलिए इला लाकर कैद लगा दी गई है अच्छा इला लाकर कैद लगा दी गई है इसके अंदर भी ये बात मौजूद है कि इला लाकर कैद लगा देना यह मकसूद नहीं है इसका जवाब देते हुए कहते हैं इमाम मुर्गनानी फरमाते हैं इसके जवाब में वलना और हमारे नजदीक यानी हमारी अकली दलील जो है वो ये है सुन लीजिए अकली दलील क्या है अच्छा एक बात तो यहाँ रह गई यहाँ है कि वहुआ यकूल वो कहते हैं इन्न लगायतु ला तदखुलु तहतल मुगैयक लैल फिबाबिस सौमी तो यहाँ इन्होंने अकली दलील दी है और क्यास से दलील दी है ना तो जो गैर मुकल्लिद ये कहते हैं कि क्यास कि हनफी फिका का सारा मादा कयास पर है उनको मेरा जवाब है वो जवाब समाप्त फरमाए जवाब मैं ये देता हूं कि हमारा सारा मादा ये नहीं है कि हम कयास करते हैं जहां जरूरत ना हो कयास करने की वहां जरूरत जो लोग पैदा करते हैं हनफी फिका में उसका रद मौजूद है खुद यहां पर मौजूद है जब नशे सरई के रहते हुए सही मुस्लिम के अंदर रिवायत मौजूद है जब सही मुस्लिम में रिवायत मौजूद है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक रिवायतें मौजूद है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत बुखारी शरीफ में बाबुल हुदू फलासन सलासन इसमें जब मैंने रिवायत पढ़ी कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला ने जो मंगाया पानी बर्तन में तो वहां उन्होंने वजू करके दिखाया तो वहां बात मालूम होती है कि टखनों केवलियों समेत हाँ को धोया टखनों समेत पांव को धोया तो यहाँ पर कॉल रहते हुए जब इमाम जुफर रहमतुल्लाह ने अकीयतु हाजिल उम्मा है उन्होंने कयास किया तो उसका जवाब दे दिया गया कि नहीं आपका यह कॉल गलत है और आप ही की जबान में इसका जवाब यह है कि अब आगे सुनिए क्योंकि यहाँ पर रद्द कर दिया गया फिकह हनफी में इसमें फतवा नहीं है कि सिर्फ हाथ को केवनियों तक धोना है केवनियों तक नहीं धोना केवनियों समेत धोना है और क्यों धोना है जवाब आगे आ रहा है ये कहना कि इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की फिकह का सारा मादा बस कयास ही कयास पर है तो ये गलत है क्योंकि कयास करते ही इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने आगे दलील दे दी है कि भाई कयास जब होगा जब न से सरवी या न से कतई मौजूद ना हो और दलालत की कई किस्में हैं दलालत की किस्में तो मशहूर चार किस्में हैं कतई सबूत कतई दलालत पहली किस्म
दूसरे के समय कतु सबूत जन्नी दलालत तीसरे के समय जन्नी सबूत कतु दलालत चौथे के समय जन्नी सबूत जन्नी दलालत ये किसने तो दलालत की है मगर जब नफ़े शरई फरई मौजूद ना हो इसके बाद कियास किया जा सकता है जैसा कि हजरत माज इब्ने जबल रजी अल्लाह तआला की रिवायत में गुजरा है حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اللہ کا نبی نبی اکبر صلی اللہ علیہ وسلم یمن بھیجنے لگے تو پوچھا کہ کیسا تغذیہ معاذ اے معاذ یمن جا رہے ہو وہاں فیصلہ کیسے کرو گے تو انہوں نے فرمایا قال معاذ حضرت معاذ نے کہا کتاب कि मैं फैसला करूंगा किताब अल्लाह दे फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया फ इल्म तजिद अगर वहां ना पाओ फिर फरमाया बिसिन बिसुन्नती रसूलुल्लाह फिर मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी आपकी सुन्नतों में देखूंगा अल्लाह के नबी ने फरमाया बिमा तगजिया मा अगर कि फैसला कैसे करोगे तो फिर कहा उन्होंने कि मैं पहले किताबुल्लाह में देखूंगा जब पूछा गया कि वहां ना मिले फैलम तजिद तो कहा माज ने अल्लाह के नबी के सामने कहा कि भी किताब भी सुन्नत रसूलुल्लाह अल्लाह के नबी आपकी सुन्नतों में देखूंगा फिर अल्लाह के नबी ने फरमाया फैलम तजिद अगर वहां भी ना पाओ आगे फरमाया इस सही दुबिर राई फिर मैं कयास करूंगा कयास कैसे किया जाता है जो लोग ये कहते हैं जैसे जैसे कि ये बात लोग उड़ाते हैं कि बिना दलील के बात कही जाती है नहीं वो अब देखो तकलीफ में और इज्तिहाद में क्या फर्क है वो अमल बिकौलिल मुजतहिदी बिला दलीलिन कि वो अमल जो अमल शरई है वो बिना दलील के तलब किए हुए मुजतहिद से बिना दलील तलब किए हुए अगर मांगा और उसने उस पर अमल किया तो उसने उसकी तकलीद की क्योंकि सबको मालूम है कि इज्तिहाद का दावा वही शख्स कर सकता है और इस जमाने में तो ना जाने कैसे कैसे लोग इज्तिहाद का दावा कर रहे हैं मगर असल मानों में मुजतहिद वही है जो कुरान का मुफस्सिर हो कुरान की हर आयत का शाने नुज़ूल जानता हो अहादीस मुतवातिरा आदि तमाम अहादीस जितनी भी अक्साम पर मुश्तमिल है सबको वो जानता हो फिर उसके अंदर से वो मसाइल निकाले तो वो मुजतहिद होता है तो हुवल अमल बिकौलिल मुजतहिद बिला दलीलिन क्या मतलब है कि इमाम जैसे कि किसी मुज्तहिद के कॉल पर अमल करना बिना तलब दलील बिना दलील के तलब किए हुए इसे तकलीफ कहते हैं क्योंकि सारे आदमी जानते हैं कि मुज्तहिद इज्तिहाद करता है कुरान और सुन्नत से ना कि और किसी जगह से इसीलिए अल्लाह के नबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना कि हजरत मुआज फरमाते हैं इज्तहिदुर राय मैं इज्तिहाद करूंगा अपने राय के मुताबिक तो अल्लाह के नबी ने वहां दुआ की है अल्लाह के नबी नबी अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना खुश हुए कि अल्लाह के नबी ने दुआ कर दी वहीं पे अल्लाहु अकबर कबीरा अल्लाह के नबी दुआ कर रहे हैं और आज लोग यहाँ मुज्तहिदों को गाली बक रहे हैं और कहते हैं कि हम अल्लाह के नबी के मानने वाले हैं अल्लाह के नबी के पसंदीदा अमल का को तर्क करते हैं और दावा करते हैं कि हम अल्लाह के नबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले अल्लाह के नबी ने दुआ कर दी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी वकफा रसूला रसूलुल्लाह लिमादा यरज़ा रसूलुल्लाह कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए तमाम तारीफ है जिसने अल्लाह के नबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के ऐसे साथियों से नवाजा कि वो ऐसी बातें करते हैं ऐसे काम करते हैं कि जिससे अल्लाह का नबी राजी हो गया अल्लाह अकबर कबीरा हाँ तो यहाँ मैं कह रहा था कि बगैर वजह क्लास करना सही बात नहीं है अब उनकी दलील का जवाब यह है वलना हमारे नजदीक यह है कि हमारे नजदीक जो असल में जो कायदा है वो यही है सुनते रहिए ولنا أن هذه الغاية إسكاتي ما ورائها إذ لولها إسكاتي
तौ अबतुल वजीफत कुल्ला व फी बाब इस्तौम लिदम हुक्म इलैही इजल इस्म युतलका अला इमसाक सहा। तो हमारा जवाब यह है कि जो इमाम जुफर रहमतुल्लाह अलैह की दलील है कि गायत में गाया दाखिल नहीं है, उसका जवाब यह है कि उंगली से लेकर मुंडे तक को हाथ कहा जाता है। और इस आयत में अईदीकुम इलल मराफिक की कैद ना होती तो पूरा मुंडे तक को हाथ धोना होता, पूरा मुंडा धोना होता, जैसा कि यहां से लेकर यहां तक। मगर इसमें इलल मराफिक की कैद लगाकर आगे धोने को साकित कर दिया, इसको कहते हैं गायत इस्कात। और रोजे का जो हाल वो बयान कर रहे हैं उसका जवाब तो यह है, रोजे तो एक घंटे का भी होता है, रोजे का वक्त मुतय्यन नहीं है। बाद जगह पर 13 घंटे का रोजा है, बाद जगह पर 9 घंटे का रोजा है, बाद जगह पर 22 घंटे का रोजा है। तो रोजे में वक्त मुतय्यन नहीं है। और रोजे में अगर ना कहा जाता इलल लैल तो रोजा सुबह ही शुरू होकर सुबह में ही खत्म हो जाता। और जो इस तरीके की जो किस्में है कि रोजे का हाल तो एक घंटे का भी रोजा कहलाता है, इसलिए अगर इलल लैल ना कहा जाता तो दिन भर का रोजा ना होता, सुबह में ही रोजा खत्म हो जाता। इसलिए इलल लैल कहा गया कि रोजा सुबह से शाम तक चले और शाम होते ही रोजा खत्म हो जाए। इस रोजे में रात दाखिल नहीं है, इसीलिए यहाँ इलल लैल रोजे को रात तक खींचने के लिए है। इसीलिए इलल के लिए माबाद जो लैल आया है वो रोजे में दाखिल नहीं होगा, इसको गायत इस्कात कहते हैं, इसे गायत इस्बात कहते हैं। यही गायत इस्बात और गायत इस्कात दोनों अलग अलग कायदे हैं। यहां जो ये कहते हैं कि गायत दाखिल नहीं है मुगिया में, ये तो गायत इस्बात है, मगर गायत इस्कात भी एक चीज है, वो इनसे रहन से रह गई थी इसलिए उन्होंने कयास कर दिया। जैसा कि आगे आ रहा है, हाँ यहां एक बात है, यहां आगे लिखा हुआ है कि वलकाबु हुआ अजमुन्नाति वहुआ सहीहु वमिनहु अलकाइबु। हाँ ये समझ लीजिए क्या है, काब पैर पे उभरी हुई हड्डी को अरबी लगत में काब कहते हैं, यही सही है। इसलिए कि काइबुन जिसे कहा जाता है वो असल में उभरी हुई पिस्तान को कहा जाता है। और यहां जो आयत में है अर्जुलकुम इलल काबैन, तो पांव का पिस्तान तो नहीं होता, हड्डी होती है। तो यहाँ दो उभरी हुई हड्डियां मुराद है। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह से एक रिवायत में मनकूल है कि पांव के नीचे जो एक हड्डी उभरी होती है उससे ये मुराद है, लेकिन ये सही नहीं है। पांव से नीचे यानी या तो इससे मुराद जो बात कही जा रही या तो एड़ी है, एड़ी के अलावा और कुछ नहीं। मगर यहां तो जो आयत में आया है, आयत में तो ये बात मौजूद है, काबई तस्निया का सेगा है, लिहाजा ये बात कहना सही नहीं। यही सही है कि ये जो दो बराबर में आपस के बराबर में जो उभरी हुई दो हड्डियां है इसे ही काब यानी टखना कहते हैं। हाँ अब बात यहां से आगे रही कि काला मफरूजू फी मसर रासी, तो यहां तो सर के मसले की बात आती है, मगर मैं एक चीज और बताना चाहता हूं। यहां एक चीज जो सबसे अहम है वो ये है कि पांव को ढूंढना है या पांव पर मसा करना है, पांव पे धुलना है या पांव पे मसाह करना है। तो पांव को धुलना है, जैसा कि रवाफिस, हाँ ये मेरे सामने तफसीर है और इस तफसीर में इस आयत के नीचे जो बातें लिखी गई है यकीनन इस लायक है कि इसको इस दर्द में शामिल करके लोगों को समझाया जाए कि आखिर मसला है क्या। एक मुहक्किक गुजरे हैं
उनका नाम है इब्ने अमीर अल हाज इन्होंने शरा तहरीर इन्होंने शरा तहरीर उसूल लिखी है उसमें इन्होंने लिखा है तहरीर उसूल की शरा में इन्होंने लिखा है कि 30 से ज्यादा सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह तआला अन्हु अजमाइन से यह बात मुत्तफकुन अलैह है कि अल्लाह के नबी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर और हजर में चाहे कोई भी बात पेश आ जाए चाहे कहीं भी हो जब भी वजू करने का वक्त आता तो पांव को धोया करते थे ना कि पांव पे मसा किया करते थे और पांव पे जो धोने के जो मसाला आया है पांव पे धोने का मसाला तो इस तरीके से है कि इसमें इख्तलाफ है किरात का और तहकीक यही है कि जो हम पढ़ते हैं वो अर्जुला गुमिलल काबैन हम यही पढ़ते हैं और यही तहकीक के मुताबिक सही है क्योंकि अइमा सलासा में से अइमा अरबा में से भी किसी ने वो अर्जू लकुम को वो अर्जी लकुम नहीं पढ़ा हाँ ये असल में दो किराते हैं एक किरात तो ये है कि बिफतहिल लाम लाम के फतह के साथ पढ़ा जाए जैसा कि हम पढ़ते हैं वो इरजा लकुम इलल काबैन दूसरी किरात ये है بكسر اللام وإرجاء لكم وأرجو لكم وأرجو لكم كما آتا ہے وأرجو لكم إلى الكعبين اگر اس یہ اس قرآن کے طرف پہ اگر پڑھا جائے گا اور اس سے معنی لیا جائے گا تو یقیناً معنی مسا کرنے پہ ہی آئے گا اور اس سے مسا کی فرضیت ثابت ہوگی مگر یہ جو قرات ہے یہ جو قرات بکسر اللام ہے یہ متواتر نہیں ہے اور یہ قرات کے اس سے قرات سے کسی نے معنی نہیں نکالا ہے اور امام مالک رحمت اللہ علیہ ہو یا امام آدم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ہو یا امام شافعی ہو کوئی بھی ہو یا امام احمد ابن حنبل ہو وہ بھی اس بات کے قائل نہیں ہے کہ پاؤں پر مسح کیا جائے البتہ امام مالک رحمت اللہ علیہ جو مدینہ کے امام ہیں ان کا تو مسلک ہی ہے کہ جو اہل مدینہ کو دیکھا کرتے ہوئے وہ انہوں نے وہی کیا تو وہ بھی نہیں کرتے تو اس سے بات ثابت ہو گئی کہ پاؤں دھونا ہی اصل ہے اور کوئی ملا یا حضور الفقی ہو یا اصول الصالحین ہو یا ان کی کافیہ ہو کوئی بھی بڑی کتاب ہو جس میں انہوں نے مسائل لکھے ہو تو اس میں امام جعفر صادق سے منقول ہے کہ اللہ کے نبی پاؤں کو دھلا کرتے تھے بہت ساری ایسی چیزیں امام جعفر صادق وغیرہ سے منقول ہے مگر وہ اب ان کو بھی نہیں مانتے زبردستی میں ڈرامہ کرتے ہیں کہ ہم تو ان کے ماننے والے ہیں وہ کیسے ان کے ماننے والے ہیں استغفر اللہ واتوب الیہ اللہ اکبر کبیرہ ہاں آگے چلتے ہیں والمفروض في مسير الراس مقدار الناسية وهو ربع الراس آية فرماتے ہیں کہ سر پہ سر کی سر پہ مسا کی مقدار کیا ہے تو سر پہ مسا کی مقدار پیشانی کے جتنی چوڑی سر کی جگہ پر یعنی ہے چوتھا حصے پر مسا کر لینا یہ سر کی حد ہے جیسا کہ ابو داؤد میں ہے جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے صحیح مسلم میں باب ہے باب مسح علی ناسیہ کہ امام مسلم فرماتے ہیں امام مسلم نے باب قائم کیا ہے اور باب کیا ہے باب میں روایتیں کتنی ہیں یہ سنا دیتا ہوں اس باب میں امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے 6 حدیثیں بیان کی ہے حضرت حضور ابن صحبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے کہ سفر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے رہ گئے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل رہا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قضاء حاجت سے فارغ ہو کر جو فارغ ہوئے تو ایک تیرے پانی تھا یعنی ان کے پاس جو پانی تھا وہ اتنا کم تھا جسے مدھ کہتے ہیں اتنا پانی تھا اور کن کے پاس تھا حضرت مغیر ابن شعبہ کے پاس کیونکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس پانی ہے تو انہوں نے کہا کہ ہاں میرے پاس پانی ہے اور اپنے لوٹے کو دیا تو دونوں ہاتھوں سے چہرہ دھویا پھر دونوں بازوؤں
के समेत हाथों को धोया, बाजुओं आस्तीनों से निकालना चाहे तो जुब्बे में आस्तीन तंग थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नीचे से हाथ निकाल लिया और जुब्बे को कंधे पर डाल लिया। यानी यहाँ भी साबित है कि कोहनियों समेत धोना और पेशानी, और फिर पेशानी और इमामा दोनों को मोजों पर भी मसा किया। फिर इससे अल्लाह के फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए और आगे चल दिए। तो ये जो बात साबित हुई कि मोजों पर मसा करना, तो खुफैन पर मसा करना का एक अलग मसला है जो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आगे आएगा। हाँ, बात चल रही थी और बात यहाँ ये चल रही थी कि अल्लाह के नबी ने पेशानी पर मसा किया। पेशानी के मिकदार मसा करना ये मनकूल है। एक रिवायत में है जहाँ ये अभी हदीस आई कि अमामे के अंदर मसा किया, इसी तरीके से एक रिवायत में है कि अमामे के अंदर जहाँ घुसा कर मसा किया, क्योंकि वह तुलमंजूद शराब दाऊद में मनकूल है। अल्लाह अकबर कबीरा। हाँ, यहाँ देखिए अभी एक और हदीस आ रही है, उसको भी आप देखेंगे। लिमाजा रवियल मुगीरा तुबन शोबत अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता सुबात कौम फबाला तवज्जा व मसा अला नासियति व खुफैहि वल किताबु मुजमलुन फल्तहक्का बयानन भी। यहाँ पर इस रिवायत में मुगीरा इब्ने शोबा की हमने भी सुनाया रज़ी अल्लाह ताला, हमने भी आपको सुनाया कि इसमें है कि सरों पर भी मसा किया और अपने खुफैन पर भी मसा किया। सरों पर मसा करना है और खुफैन पर मसा करना है, ना कि अपने पाँव पर। अपने पाँव पर मसा करने का मसलक कसदन कुरान और सुन्नत के खिलाफ रवाफिज का है। बहरहाल आगे चलते हैं। وَهُوَ حُجَّةٌ عَلَى شَافِعِي فِي تَقْدِيرِ بِثَلَاثِ سَعَرَاتٍ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو حدیث آئی ہے ابھی جس میں یہ بات مذکور ہے کہ مسح علی ناسیتہ مسح کیا اپنے سر کے چوتھائی حصے پر، تو اس سے یہ رد کرتے ہیں امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا۔ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک چند بال پر بھی مسح کر لینے سے، بال پر مسح کر لینے سے سر کی جو مسح کی مقدار ہے، وہ جو مسح کی فرضیت ہے وہ ادا ہو جاتی ہے۔ کیونکہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی اپنی کتاب کتاب الام میں اس عبارت میں یہ بات تشریحی موجود ہے۔ ہاں، تو یہاں امام شافعی رحمت اللہ علیہ کی کتاب ہے، کتاب کا نام ہے کتاب الام والرسالہ باب مسح الراسی، مسح الراسی جلد ایک صفحہ 111 مسئلہ نمبر 390 پر موجود ہے۔ کوئی بال بھی چھونے تو مسح ہو جائے گا۔ یہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ پر حجت قائم کی ہے۔ آگے فرماتے ہیں، کون سی حدیث؟ مغیرہ بن شعبہ کی۔ آگے فرماتے ہیں، وَعَلَى مَالِكِن اس لئے تاریا، کیونکہ اس کے اندر ایک بات اور آ رہی ہے۔ وَعَلَى مَالِكِن فِسْتَرَاتِ اسْتِيَابِ، امام مالک رحمت اللہ علیہ پر یہ رد اس لئے کیا گیا ہے کیونکہ امام مالک رحمت اللہ علیہ پورے سر کا مسا کرنے سے استدلال کرتے ہیں، اور ان کی روایت بھی صحیح بخاری میں موجود ہے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے باب قائم کیا ہے، باب مسا کل الراسی، باب مسعور راسی کلہو، کہ امام مالک فرم نے اس حدیث سے استدلال کیا ہے۔ دیکھیں یہاں کیا مسئلہ ہے، یہاں ائمہ اربعہ کے مختلف فی مذاہب ہیں، اور اس میں دیکھ لیجئے کیا مسئلہ پیش آ رہا ہے۔ ہاں، یہاں جو حدیث آئی ہے وہ حضرت عبداللہ بن زید کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پورے سر کا مسا اللہ کے نبی نے کیا، تو سن لیجئے کیا قول ہے۔ یہاں یہ بتلانا مقصود ہے کہ سر کی کتنی مقدار ہے۔ اس مسئلے میں فقہاء اکرام کے مشہور اختلافات ہیں، اور قول اس میں سب کے تقریباً الگ الگ ہیں۔
इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक सारे सर का मसा फर्ज है, अगर जरा सा हिस्सा भी छूट जाए तो वजू नहीं होगा। ये कहाँ लिखा हुआ है? ये इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की किताब में भी मौजूद है और दारुल कुतुबुल इल्मिया बैरूत से शाया शुदा जो जो किताब उम्दतुल कारी शरह बुखारी है वहां ये बात मौजूद है कि इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमा का कौल है कि सर का पूरा मसा करना फर्ज है, अगर थोड़ा भी छूट जाए तो मसा नहीं तो वजू नहीं होगा। इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह से मुख्तलिफ रिवायतें हैं, एक ये भी है कि तीन बालों की हद तक, जैसे मैंने बताया आपको कि ये भी बात उनसे मनकूल है कि तीन बालों को भी कोई छू ले तो फर्ज अदा हो जाएगा और बाकी में सुन्नत है, यानी ये चौथाई सर का मसा करना जो हमारे नजदीक फर्ज है वो इमाम शाफई के नजदीक अपनी दलील के बिना पर वो सुन्नत है। इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह का कौल ये है कि इमाम अहमद इब्ने हंबल फरमाते हैं मर्द के लिए इस्तियाब जरूरी है और औरत के लिए मुकद्दम रास का मसा करना काफी है। इस्तियाब का माना, वाह वाह, इस्तियाब का क्या माना है? पूरे सर का मसा कर, पूरे सर का मसा करने के इमाम अहमद इब्ने हंबल भी कायल है। हनफिया का कौल ये है मिकदारुन नासिया यानी चार उंगलियों के मिकदार, इस्तियाब तो सुन्नत है यानी पूरे सर का मसा करना सुन्नत है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी यही मसला इख्तियार किया है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ना तो मुज्तहिद है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह मुज्तहिद नहीं है, इसलिए उन्होंने इस मसले में इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कौल बेहतर समझा और उसी पे अपनी किताब में बाब कायम किया। बाब कायम किया इमाम बुखारी ने, बुखारी शरीफ में बाब है बाब मसहुर रासी कुल्लहु, अबू दाऊद में बाब है बाब सिफतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिल्द 106 हदीस नंबर 118। आय हाय हाय अल्लाहु अकबर कबीरा। आगे फरमाते वफी बाज़ रिवायती और बाज़ रिवायत में है कद्दर बाज़ असहाबिना बि सलासिन असबीआ मिन असाबिल यदी अन्नहा अक्सर मा हुआ असल फी आलातिल मसी आलातिल मसही। बाज़ साहब इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अन्हु अजमईन से यह बात साबित है कि वो तीन उंगलियों के मिकदार भी कहा करते थे, इसलिए क्योंकि जो हाथ की जो तीन उंगलियां हैं उससे यह बात साबित होती है वो जो है ये मसा करने का आला है। बाज़ रिवायतों में है कि तीन उंगलियों से मसा का वो वही बता रहे हैं। बाज़ रिवायतों में है कि बाज़ साहब इकराम तीन उंगलियों के मिकदार मुतय्यन करके उसी उस पर मसा करते थे और वो असल है और तीन उंगलियां मसा करने का आला है। इसकी तशरीह इस तरीके से हमारे पास सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अन्हु अजमईन फरमाते हैं कि तीन उंगलियों से मसा कर लो तो मसा हो जाएगा। इसकी वजह यह है कि मसा करने का जो आला है जिससे मसा करते हैं वहां की बात उंगलियां है, तीन उंगलियां अक्सर यानी एक जैसी है। आज फरजुत तहारती मुकम्मल हुआ इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर आप में से किसी के पास कोई सवाल मौजूद हो वो पूछना चाहते हो जो समझ में ना आया हो तो पूछ ले। वाकिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।